Mr. Ram Raja Dwivedi. Well, my meeting with Ram Raja Dwivedi in Amsterdam was a break event for me. When I met him, he proposed me a movie. He said that yes, character, that yes, you can do it. I said it's my pleasure, but I don't know whether I shall be able to do it or not. Because I had been a stage artist, but coming in movie is something different. But he was so confident that I could not stop myself and I had to come to Bombay. When I came to Bombay, I was really feeling whether I shall be able to perform or not. But then, I am thankful to my producer, Aparna Paranjape, who really motivated me. And she is my inspiration. And when I was sometimes feeling nervous or something like that, she was telling me, you can do it. Try. And I tell you, once or twice she guided me. And that became a boon for me. She is a wonder girl. And whatever she told me, I started following it. And then I could do it also. And Mr. Ram Raja Dwivedi is a magician. Magician in the sense, he is a person who is a very soft-hearted person, but a very hard director. You know, if you are performing and you are not performing well, or you have to do second time, he will never excuse you. No. He will fire like anything. This is a lie. He will fire like anything. And then he is like a ringmaster. When ringmaster, you know, even the lion follows him. So we followed. And he took out all the best out of us. I say us because yes, he was conducting the direction. He's a wonderful director. And I wish him also all the best. Because he is the one person who is a masterpiece director. I had kept his name once. Can I tell? Please go ahead. I told him, only a perfect director can do this thing. Who has seen the world at large and he understands even the minutest thing which is there. But then, I kept his name Barbad. I said, you give your title as a director, Raja Barbad. But you know, Barbad is the one name which cannot be given. It was just a joke. But fantastic person. Right. Sir, what do you want to say about it? Itni sari tarif to humne suni. It has been a lovely journey, Arora sahab. Ye pura addiction parivar ki ek badi achhi journey rahi hai. Jab hum log shoot karte the, kahin se ye nahi lagta tha ki hum log shoot kar rahe hain. आप समझे कि इसमें लड़कियों 6 लड़कियों के इम्पोर्टेंट कैरेक्टर थे. प्रोड्यूसर खुद एक फीमेल थी. तो बहुत ज़रूरी था कि आज का टाइम रखते हुए भी कंफर्टेबल रखा जाए. तो बड़ा अच्छा माहौल था. तो सर, इसके अलावा जब आपने पहली बार अपर्णा जी को इस कॉन्सेप्ट के बारे में बताया तो क्या रिएक्शन था उनका और कैसे ऑन बोर्ड आया आप दोनों एक साथ, अगर उस बारे में कुछ बताया हमारी ऑडियंस को, थोड़ा सा आगे आ जाइए. उनका रिएक्शन यही था, माया वाला कैरेक्टर मैं करूँगी. ओके. एंड जैसे मैंने आगे भी पूछा था कि बहुत सारे बोल्ड सीन्स हैं, तो वो कितना चैलेंजिंग रहा? बोल्ड सीन्स नहीं है, लैंग्वेज बोल्ड है, एटीट्यूड बोल्ड है, कोई बोल्ड सीन नहीं है. ओके. और कैसा एक्सपीरियंस रहा, जैसे आपने कहा कि 6 लड़कियां थी ऑन सेट, एज अ डायरेक्टर कितना बड़ा चैलेंज था क्योंकि आप कैप्टन ऑफ द शिप भी थे, और क्या कहना चाहेंगे? लड़कियों चैलेंज तो सेम रहता है, उसमें कोई वो नहीं है कि ये किसी भी मेक बिलीव आर्ट को हम कुछ कागज़ पे लिखते हैं, उसको ऑडियंस के सामने लाते हैं, तो वो चैलेंजेस वो सेम रहते हैं. कोई फर्क नहीं. ओके. कोई फर्क नहीं. और अगर टाइटल के बारे में बात करें, एडिक्शन, तो उसके बारे में बताइए, कौन किसने सजेस्ट किया था, और अगर उस बारे में कुछ बता पाए आप. बहुत कैची टाइटल लग रहा है ये. बड़ा टॉपिक के ऊपर टाइटल रखा जी. ये टाइटल एक्चुअली 3-4 चीज़ों से मिलकर बना था. ये कहानी अलग अलग सब प्लॉट पे थी पहले, वैसे बनाई गई, सब मिलके लगा ये क्या है, लत ही तो लगी है. अच्छा, ये नाम के बाद कंपनी का नाम रखा गया है कि पहले कंपनी का नाम था फिर टाइटल आया? ओवरडोज. इनकी कंपनी थी ओवरडोज नाम से पहले से. तो उसके हिसाब से कौन सा है? नहीं, ओवरडोज पहले थी, एडिक्शन बाद में आई. नहीं मतलब कॉन्सेप्ट और नाम. नहीं, हम लोगों के मिलने से पहले मैं कहानी बना चुका था. ये ओवरडोज में थे.
सर इसमें कोई बॉलीवुड की कोई ग्लिम्स दिखेगी, जैसे बॉलीवुड में भी अभी रिसेंटली बहुत सारे ऐसे केसेस आए थे, बहुत सारे लोगों को समन भी किया गया था। जो हमारा सेंट्रल कैरेक्टर है माया का, जो अपर्णा जी ने प्ले किया है, वो सेंट्रल कैरेक्टर ही एक ऐसी हीरोइन का है जो एक बार पीक पे पहुंच के डाउन हो चुकी है। नाउ शी इज कम्प्लीटली इन टू ड्रग्स, इंडस्ट्री उसे भूल चुकी है और वापस से वो सिर्फ खुद को ये एहसास दिलाना चाहती है कि वो वापस से इस इंडस्ट्री और इस शहर को जीत सकती है। राइट, और ड्रग्स और ये सब चीज़ों के बारे में बात की गई है, क्या कोई मैसेज देगी फिल्म ड्रग एडिक्शन को लेके? एडिक्शन गलत है, किसी भी चीज़ का एडिक्शन गलत है, ये मैसेज तो रहेगी, लत है गलत ही है। बॉलीवुड में जिस तरह से ड्रग्स वगैरह आपने सब चीज़ें दिखाई है, कहीं ना कहीं कोई डर भी है कि कोई ऑब्जेक्शन हो जाए या किसी तरह का कोई कंट्रोवर्सी हो जाए, क्या लगता है आपको? नहीं सर, ऐसा तो कुछ नहीं लगता। हाँ, ये बॉलीवुड वाले तो नहीं, आजकल कंट्रोवर्सी वो अपने नारकोटिक्स वाले ज़्यादा करते हैं, बॉलीवुड वाले तो बेचारे सब सीधे लोग हैं। क्योंकि बॉलीवुड में वैसे भी बायकॉट ट्रेंड चल रहा है, तो इसके बारे में आपका क्या रवैया रहता है? नहीं ऐसा कुछ नहीं, बॉलीवुड बहुत ही मुझे ऐसा लगता है पूरी दुनिया में अगर कोई प्रोफेशन और इंडस्ट्री सबसे अच्छी है तो वो हमारी इंडस्ट्री है। यहाँ ना जात पात धर्म मजहब किसी को किसी चीज़ से मतलब नहीं है, आपका काम बोलता है, अगर आपने काम अच्छा किया और जज ऑडियंस है सामने। सभी एक्टर्स का परफॉर्मेंस कैसा रहा, जैसे एंडी सर ने किया? लाजवाब, सब ने अपना बेहतरीन से बेहतरीन किया, एंडी सर ने अपना सबसे अच्छा किया, अब ये दोबारा ऐसा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे क्योंकि काफ़ी सबके कैरेक्टर काफ़ी बोल्ड, डायलॉग काफ़ी दमदार। हाँ सर, कैरेक्टर बोल्ड हैं, डायलॉग्स दमदार हैं, क्योंकि सब अपनी ज़िंदगी के एक ऐसे पड़ाव पे हैं, सारे कैरेक्टर्स अपनी ज़िंदगी के ऐसे पड़ाव पे हैं कि उनकी सिचुएशन करो या मरो की है, तो सारे कैरेक्टर्स बहुत। तो इनकी रिलीज का क्या प्लान है सर, कब तक देखने को मिलेगी ऑडियंस को? सर अगले महीने ये मोस्ट ऑफ दी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे होगी, एक दो को छोड़ के, और जितने भी तरीके हैं ऑडियंस तक पहुंचने के हम लोगों ने वो सारे मुकम्मल किए हैं कि हमारी फिल्म ऑडियंस तक पहुंचे। और हमारी रिक्वेस्ट है ऑडियंस से, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, एक बार फिल्म देखिए ज़रूर, इतनी बुरी नहीं है, वन टाइम वॉच लगेगी ही आपको। मैं नहीं कह रहा कि रामगढ़ वो हमने कोई शोले बना दी है या कोई बहुत अच्छी फिल्म बना दी है, लेकिन बुरी नहीं है, कुछ नया देखने को मिलेगा, टाइम वेस्ट नहीं होगा और आपको अच्छा लगेगा। एंडी सर, आपका कोई मैसेज है ऑडियंस के लिए, क्या कहना चाहेंगे? मेरा मैसेज इनके लास्ट मैसेज पे, और अगर आपका मन बार बार देखने का करे तो बार बार देखिए एडिक्शन, बिकॉज एडिक्शन का भी एडिक्शन होगा आप लोगों को। I am confident at least. Addiction word itself predicts and indicates that yes, it's an addiction. Addiction का addiction अगर है तो आप देखेंगे ही, दोबारा देखेंगे, तिबारा देखेंगे, चौबारा देखेंगे, मल्टीपल टाइम देखेंगे, आप उसको रिकमेंड करेंगे, आप कहेंगे कि फ्रेंड्स दैट इज अ मूवी, गो एंड सी, एंड दैट टाइम आई शैल बी रियली हैप्पी टू मीट आवर डायरेक्टर बर्बाद। जो आपने अभी देखा वो आप मुझे मजबूर कर रहे हैं सबके सामने बोलने में, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगेगा अगर आप उसके अलावा तो बहुत से ऐसे डायलॉग्स हैं जो कि वाकई मेमोरेबल है, उसमें कोई जैसे मैंने एक डायलॉग कहा है, तू ये ड्रग्स छोड़ क्यों नहीं देती माया? माया ने कहा, मैं खुद एक ड्रग्स हूँ, मैं ये ड्रग कैसे छोड़? आई थिंक दैट वॉज द परफेक्ट डायलॉग, एंड देर वॉज वन मोर डायलॉग, देर आर मेनी डायलॉग्स, आई टेल यू इफ आई स्टार्ट स्पीकिंग आई विल हैव टू नरेट होल मूवी, आई रिमेंबर ऑल द डायलॉग्स ऑफ ऑल द डायलॉग्स ऑफ ऑल द कैरेक्टर्स। Yes, ये पिक्चर बनने के बाद इनको याद है, शूटिंग के टाइम नहीं याद रहे। You can ये प्रॉब्लम होती है हम लोगों के साथ। शूटिंग के टाइम में प्रॉब्लम ये होती है। Playing is Maya, as you know, और इसमें मेरा कैरेक्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, she is a drug addict, so जो कि नॉर्मली इंडस्ट्री में होता है, लोग ड्रग्स लेते हैं, अल्कोहल पीते हैं, सो वो मेरा कैरेक्टर है, लेकिन इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों शेड्स हैं। And I love this character. मेरा कैरेक्टर नाम का कैरेक्टर का नाम सिम है, और सिम भी एक ड्रग एडिक्ट है इसमें,
and I've loved working with Ram Raja sir, Andy sir and Maya. Thank you. And ये इस फिल्म की प्रोड्यूसर भी हैं माया जी, इनका नाम अपर्णा ब्रांच पे इन्हीं ने फिल्म प्रोड्यूस करी। राइट, तो एज एन एक्टर भी आपने प्ले किया है, एज अ प्रोड्यूसर तो कितने चैलेंजेस थे एज अ प्रोड्यूसर और कौन सा जॉब सबसे ज्यादा इजी लगा आपको? कॉन्सेप्ट कैसे दिमाग में आया कि ये वाला सब्जेक्ट के ऊपर पिक्चर बनानी है करके? ये तो राम राजा का सब्जेक्ट है और बहुत ही अच्छा उन्होंने लिखा है, मुझे लगता है प्रभावशाली लिखा है और बहुत ही अच्छा स्क्रीन प्ले भी हुआ है, डायरेक्शन एवरीथिंग इज गुड। सो एज एन एक्टर मुझे चैलेंजेस बहुत पसंद है, मतलब वेरिएशन जो एक्टिंग में होती है मुझे बड़ा पसंद है। एज अ प्रोड्यूसर डिफरेंट चैलेंजेस होते हैं, सो ऐसे कंपेयर नहीं किया जा सकता। कैसे मैनेज किया आपने? हो जाता है, जिंदगी है, सब चलता है। ओके, एंड हाउ वाज योर एक्सपीरियंस वर्किंग विद? माय एक्सपीरियंस वाज रियली गुड बिकॉज़ आई हैव डन बिफोर, आई हैव डन टीवी सीरियल्स, तो मेरे लिए पहली वेब सीरीज थी एंड दैट टू इवन ड्रग एडिक्ट, सो इट वाज नॉट दैट इजी बट या इट वाज अ चैलेंज एंड आई एंजॉयड। अपना जैसे मैंने कहा कि बोल्ड सीन्स भी है तो उसको लेके कितने कंफर्टेबल थे आप लोग, और अगर उस बारे में कुछ बताएं? कंफर्टेबल, आई वाज कंफर्टेबल बिकॉज जो एटमॉस्फेयर था बहुत अच्छा था, फैमिली विद जैसा था, सो आई वाज वेरी कंफर्टेबल। एंड हमारे डायरेक्टर जब भी ऐसे कोई सीन्स होते थे तो ज़्यादा किसी को रखते नहीं थे वहाँ पे सेट पे। व्हाट अबाउट यू? ओके, एंड सेट का ऐसा कोई ऐसा सेट पे किस तरह का माहौल रहता था, क्योंकि बहुत सारी लेडीज देखी मैंने फ्रेम में, किस तरह का माहौल रहता था अगर उस बारे में कुछ बताएं आप लोग? सेट पे फ्रेंडली माहौल होता था क्योंकि सी वी हैव टू परफॉर्म, ठीक है, वो बोल्ड है, वो नॉर्मल डायलॉग्स भी है, वी हैव टू परफॉर्म, उसके लिए योर वेदर शुड बी फ्रेंडली कि हाँ आई शुड नॉट फील एंशियस, मैं फ्रेंडली हूँ, आई एम लाइक मैं स्ट्रेस फ्री हूँ, दैट आई कैन परफॉर्म विद। अपन ना कितने एपिसोड्स होंगे और कौन से प्लेटफॉर्म पर? वेब मूवी, इसमें एपिसोड्स नहीं रहेंगे। ओके, 1 आवर ऑलमोस्ट 45-50 मिनट्स की ये मूवी है। ओके, एंड कौन सा प्लेटफॉर्म को टारगेट कर रहे हैं आप लोग और कौन से प्लेटफॉर्म पे रिलीज होने वाली है? एमएक्स पे। ओके, एनीथिंग एल्स, किसी को कुछ पूछना? डन, थैंक यू सो मच। थैंक यू।